बैक टू माय चैनल, होप यू आर डूइंग गुड। सो गाइस, आज हम जा रहे हैं हमारे जो हमने ट्रक, पापा ने 2 ट्रक लिए थे भाई बहन के। आज है उनकी पूजा, वो पूरे रेडी हो चुके हैं। पीछे का जो वो होता है ना, ट्राला जिसको कहते हैं पंजाबी में वो रेडी हो गया पूरा, विदेशी कंटेनर एंड ऑल। तो अब आज हम उसकी पूजा करने जा रहे हैं। पंडित जी भी आने वाले हैं। सो गाइस, हमें जाना है सोनीपत। अभी मैं रेडी भी नहीं हुई, ऐसे ही घूम रही हूँ। मैं बस नाश्ता कर रहा है अपनी ब्रश एंड ऑल करके। अभी मैं जाऊँगी नहाने, कपड़े पहनूंगी, तैयार होंगी, फिर मैं आपको मिलती हूँ तैयार होके। सो गाइस, आई एम नाउ रेडी। आपको मैं गाइस द पीरा व्लॉगर, मगन द पीरा व्लॉगर, जो कि व्लॉग्स नहीं डाल रहा, तो तैयार हो चुके हैं बहुत जल्दी, 3-4 महीने में। तो गाइस, मैं आपको अपना वाइफ को दिखा दूं। पहले ये आज मैं घर को हम जा रहे हैं अपनी गाड़ी की पूजा करवाने, जो हमारे ट्रक ऑलरेडी तो है ना। तो हमने इसका पूजा का भी सामान ले लिया, थाल, अगरबत्ती। सो गाइस, मैं अपना वाइफ को दिखा दूं। पहले भी जैसे आज 1 साल हो गया मेरे को 15 जनवरी में उस घर में आए थे। देखो पीछे फोटो भी लगी, सेम कपड़े पहने। आज भी 15 जनवरी, वो भी 15 जनवरी में, आज सेम कपड़े पहन लिए मैंने। So guys, we are in the lane. तो गाइस, ये देखो, इसने मेकअप नहीं किया, मैं विदाउट मेकअप कितना सुंदर लग रहा हूँ, बताओ। So guys, अब हम निकल चुके हैं। पापा गए हैं थोड़ा सा सामान लेने, मिठाई वगैरह। तो अब हम निकल रहे हैं। अभी हमने लेना है, पंडित जी को भी लेना, उठाना मतलब। So guys, अब हम निकल चुके हैं। पापा गए हैं थोड़ा सा सामान लेने, मिठाई वगैरह। तो अब हम निकल रहे हैं। अभी हमने लेना है, अभी पंडित जी भी आगे वेट करें। अभी पंडित जी को भी पिकअप करने, फिर हम जाएंगे सारे साथ में। और अभी पापा गए हुए हैं, आते हैं तो हम दिखाऊंगी रोड। सो गाइस, अब हम पहुंच चुके हैं अपनी फर्स्ट गाड़ी के पास, मामू की गाड़ी के पास। अब हम बैठे हैं, अभी मैं आपको दिखाती हूँ गाड़ी। ओह, बच गए। गाइस, ठंड देखो, ठंड। So guys, पूजा का सामान हो रहा है रेडी, पंडित। तो गाइस, वो देखो, मामू बड़े ठंडे ठंडे पानी से नहा रहे हैं, उनमें ठंडी भी नहीं लग रही। वो देखो, पता नहीं कितना ठंडा पानी है, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है। यहाँ पे हो रही है लोडिंग गाड़ी की, बच्चन पूजा भी करने आए हैं। हेलो नमो नमः। ओम प्राशाय नमः, देवशाय नमः, सर्वापाय नमो नमः। इंद्रस्तांजलिं समर्पयामि। नजरों बचा के रख, महंगे है ट्रक वे, पैंदी है शौकीना जीटी रोड़ी उत्ते तक वे। नजरों बचा के रख, महंगे है ट्रक वे, पैंदी है शौकीना जीटी रोड़ी उत्ते। जद लाउंदे आ सिटी ते गेड़े तेरे विच ट्रालियां दे, हुंदे चर्चे शहर विच मेरे तेरे विच ट्रालियां दे, हुंदे चर्चे शहर विच मेरे तेरे विच ट्रालियां दे, हुंदे चर्चे शहर विच मेरे।
ਇਹ ਸਿੰਗਲ ਸਿੰਗਲ ਉੱਪਰ ਡਬਲ ਆਣੇ ਇਹ ਡਬਲ ਆਣੇ ਕਿ ਸਿੰਗਲ ਸਿੰਗਲ